फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं इस वीडियो पे आपको दिखाने वाला हूँ मेरा नया पीसी बिल्ड। मतलब यहाँ पे मेरा फुल पीसी बिल्ड हुआ और मैक्सिमम पार्ट्स नया आ गया। तो यहाँ पे वही मैं आपको स्टोरी टेलिंग थोड़ा करने वाला हूँ, मेरा नया पीसी बिल्ड कैसे हुआ। तो सबसे पहले मेरा जो पीसी था वो था 3200G पीसी। तो वहाँ पे भी मतलब जितना गेम है मैं सब गेम खेल पाता था एकदम लो सेटिंग करके, फिर भी फुल एचडी में गेम चलता था। तो वो मेरे लिए अच्छा था कि फुल एचडी में तो कम से कम खेल पाता था मैं गेम विदाउट हैंग। और जब 16GB रैम लग जाता है कोई भी एपीयू पे तो वहाँ पे अलग लेवल का परफॉर्मेंस आ जाता है एज़ कम्पेयर टू 8GB रैम। तो यहाँ पे सीन ऐसा हुआ कि ग्राफिक्स कार्ड लेने का मतलब बहुत लेट हो गया था, मेरा पहले ही लेना था। पहले प्लान था 1650 ले लूँ, बट मिडिल में जब मेरे हाथ में पैसा आया तो ग्राफिक्स कार्ड का रेट बढ़ गया। और इस बार मेरा भी प्लान था एक हल्का फुल्का ले लूँगा, मतलब 1660 सुपर लेने से मेरा काम हो जाता, वो ले लूँगा। बट मुझे मिला 2060 और वो भी मुझे मिला TIBG ग्रुप में, मतलब द इंडियन बजट गेमर। और वहाँ पे 20,000 पे मिला। मैं इंस्टेंटली इसको ऑर्डर कर दिया। इसको लेने के लिए मैं थोड़ा भी नहीं रुका, बैंक में पैसा था बस ले लो और कुछ सोचने का ज़रूरत नहीं है, ले लिया। और मैं इतना भी नहीं सोचा मेरा 450 वाट का SMP है, 3200G है, ये कैसा काम करेगा, बोटलनेक करेगा। वो मुझे पता था बोटलनेक करेगा, बट मेरा बजट था कि मैं एक प्रोसेसर, मदरबोर्ड, SMP सब कुछ ले पाऊँ। तो मैंने कुछ सोचा भी नहीं था RTX लेने का टाइम, और मैंने बस इसको ले लिया। और अभी मैं फुल अपडेट किया, मतलब 1-1.5 महीना बाद मैं इसमें प्रोसेसर नया डाला, i5 11 जनरेशन। और बहुत लोग कमेंट करोगे कि 12 जनरेशन क्यों नहीं लिया, नहीं तो राइजन क्यों नहीं लिया। तो राइजन का प्राइस ज़्यादा था, मतलब 5600 का प्राइस ये अराउंड 15,000 के ऊपर था। और ये प्रोसेसर मुझे 12,600 कुछ ऐसा प्राइस में मिला। और जो प्रोसेसर है वो पूरा फुल वैल्यू फॉर मनी है, मतलब RTX का साथ एकदम अच्छा काम करता है। इसमें कोई भी बोटलनेक इशू नहीं है, मतलब इतना फास्ट यहाँ पे मेरा एक्सपोर्टिंग का काम होता है, आप सोच भी नहीं सकते वीडियो में। मतलब RTX का साथ अच्छा प्यारा बना इसका 2060 और i5 11 जनरेशन। और 12 जनरेशन में प्राइस ज़्यादा था और मदरबोर्ड का प्राइस भी अराउंड 4,000 रुपये ज़्यादा था, 4-5,000। मतलब टोटल अगर मैं पकड़ने जाऊँ तो 9,000 ज़्यादा, बजट ज़्यादा था। और जो प्राइस 9,000 पे कर था उसका पूरा फुल वैल्यू नहीं मिल रहा था। मैं जो बेंचमार्क चेक किया तो मेरा काम इससे हो जाता था, मैं ये ऑर्डर कर दिया। और इसमें हीट भी थोड़ा बहुत कम है, हीटिंग इशू थोड़ा कम है, तो बस मैंने इसको ऑर्डर कर दिया। तो यहाँ पे अभी असेंबलिंग होगा मेन पीसी का। यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कैसे मैं इसको असेंबल कर रहा हूँ। Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Until I broke the rules, my life destroyed. Life destroyed. Until I woke awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you
all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. सो गाइस यहाँ पे एक बार देख लीजिए, यहाँ पे मैं GTA 5 से टेस्ट करके दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास दूसरा कोई अच्छा गेम नहीं है जिससे मैं दिखा सकूँ। तो यहाँ पे एक बार देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका सेटिंग। तो यहाँ पे जितना सेटिंग हाई कर सकते हैं मैंने कर दिया। तो यहाँ पे देख लीजिए सब कुछ हाई, जो अल्ट्रा होता है मैं उसको अल्ट्रा भी कर दिया। और यहाँ पे FPS का लिमिट है 74 और 74 का ऊपर नहीं जाता। मेरा मॉनिटर है 75 हर्ट्ज का। तो यहाँ पे देख सकते हो मतलब थोड़ा भी लैग नहीं होता, एकदम परफेक्टली चल रहा है। और मेरा तो गेमिंग पे कोई फोकस था भी नहीं, मुझे चाहिए था ओनली एडिटिंग ये सब के लिए, और गेमिंग करूँगा अभी। और मेरा यहाँ पे मेन प्रॉब्लम होता है कि थोड़ा गांव टाइप एरिया है, तो यहाँ पे नेट मतलब कोई फाइबर का कनेक्शन नहीं है, जियो फाइबर दूर का बात है, और मोबाइल का नेट भी चल रहा है, तो मैं ऑनलाइन गेम खेल नहीं सकता, वो इम्पॉसिबल है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दिया गेमिंग टेस्ट, और अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ फुल PC सेटअप मेरा, ये कैसा लुक है अभी। सो गाइस यहाँ पे एक बार देख लीजिए फुल PC सेटअप। तो यहाँ पे ये फ्रंट लुक है, मैंने इसको साइड करके रख दिया क्योंकि RTX और मदरबोर्ड का जो लुक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे ये अंदर का लुक है मदरबोर्ड का। तो ये लुक काफ़ी अच्छा है, जो एलुमिनियम का बॉडी है, मैग और MSI जहाँ पे लिखा है। तो यहाँ पे भी आपको स्टील आर्मर मिलता है जो मदरबोर्ड है, और यहाँ पे M.2 का हीटसिंक भी है। तो ये मेन ग्राफिक्स कार्ड है Inno 3D RTX 2060, जो मैंने लिया ओनली 20,000 का नीचे, मतलब 20,000 का नीचे, इसका ऊपर पे नहीं किया। तो यहाँ पे है ये माइक, तो ये मैंने लिया था ओनली 999 पे। तो ये सब एक साथ लिया था दुर्गा पूजा सेल पे, ग्राफिक्स कार्ड, माइक। तो गाइस यहाँ पे जो JBL है वो भी मैंने खरीदा था टेलीग्राम ग्रुप ग्लिच जो मिलता है वहाँ पे, कूपन ग्लिच था, वहाँ से मैंने ये 6500 पे लिया ओनली। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये है पूरा लुक, काफ़ी अच्छा है। कैबिनेट का बिल्ड क्वालिटी मतलब एकदम मजबूत मेटल का है। ग्लास भी बहुत ज़्यादा मोटा है, ज़रूरत से भी ज़्यादा मोटा ग्लास दे दिया। तो गाइस यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे मैंने स्टिकर लगा दिया सब i5 मैग MSI, और फर्स्ट टाइम मैं MSI मदरबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ। और Asus और Gigabyte से थोड़ा हार्ड है इसका बायो सेटिंग, मतलब XMP प्रोफाइल चेंज करने लंबा प्रोसेस है। तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो ये फुल लुक है PC का। और यहाँ पे मैं वीडियो एंड कर रहा हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, और कुछ पूछना है तो कमेंट कीजिए। सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।